ट्रेन में भूलकर भी कभी ये गलती मत करना। आमतौर पर जब ट्रेन या मेट्रो में हमें सीट नहीं मिलती है तो हम अक्सर इस जगह पर आकर खड़े हो जाते हैं, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप यहाँ दोबारा खड़े होने से पहले 1000 बार सोचेंगे। देखिए, ट्रेन के 2 बोगियों को इसीलिए जोड़ा जाता है ताकि आप एक डब्बे से दूसरे डब्बे में आसानी से सफर कर सके। लेकिन अगर आप भी उनमें से हैं जो यहाँ पर खड़ा होना ज्यादा पसंद करते हैं तो आपको बता दें कि इस जगह पर कभी भूलकर भी खड़ा मत होना। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करके जानिए। देखिए, अगर आप यहाँ पर खड़े होते हैं तो इसके नीचे कपलिंग होती है जिससे 2 डिब्बों को आपस में जोड़ा जाता है। अब वैसे तो ये कपलिंग कभी खुलती नहीं है, लेकिन कई बार चलती ट्रेन में ये कपलिंग खुल भी सकती है, जो कि आपके लिए काफी खतरनाक साबित हो सकती है।